होममेड काढ़ा बनाने के लिए 1 कप काढ़ा के लिए 1.5 कप पानी लेंगे। इसमें ऐड करेंगे तेजपत्ता, सौंफ, अजवाइन, जायफल। इधर हम अदरक, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, तुलसी के पत्ते, इन सबको अच्छे से कूट लेंगे। इसे भी हम ऐड कर देंगे। गुड़ ऐड करेंगे। 5 मिनट इसे अच्छे से उबाल लेंगे। 1.5 कप से 1 कप ना हो जाए। सर्दियों में खांसी, जुखाम, गले की खराश के लिए इम्यूनिटी बूस्टर होममेड काढ़ा तैयार है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।